यूट्यूब पे या फिर इंस्टाग्राम पे आप बहुत सारे शॉर्ट्स वीडियोस देखते होगे, रील्स देखते होगे। स्पेशली जो कॉमेडी वीडियोज होते हैं उनमें बैकग्राउंड म्यूजिक के अलावा साउंड इफेक्ट्स ज़्यादा होते हैं, मतलब मीम साउंड्स ज़्यादा होते हैं। मीम साउंड इट मीन्स कि ये सुनिए। कौन सब्जेक्ट अच्छा लगता है? बैगन। अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। चित होते हैं। देखिए सर, अभी हम कुछ नहीं बता सकते हैं आपको। हम डिस्प्रेशन में अभी हैं। अभी कोची में है? डिस्प्रेशन में है सर। अभी कुछ नहीं बताइएगा? नहीं, कुछ नहीं बताएंगे अभी। तो जितने भी अभी आपने आवाज़ें सुनी ये सब मीम साउंड्स कहलाते हैं। तो ये सब यूज किए जाते हैं जब वो वीडियो को एडिट किया जाता है। उस दौरान आप सोचते हो कि रील्स है, इंस्टाग्राम पे पोस्ट है, तो इसको कैसे बनाया जाता है। तो आप कोई भी कॉमेडी टाइप्स की स्पेशली वीडियो बना रहे हो तो उसमें इस तरह की चीज़ें कैसे करनी है वो मैं डिटेल में बताने वाला हूं, तो वीडियो में एंड तक में रहिएगा। सबसे पहले करना क्या है आपको कि जो कोई भी एडिटर ओपन कर लेना, ठीक है। जैसे मान लो मैंने VN एडिटर ओपन किया। VN एडिटर सिंपल से ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पे प्लस पे आइकन पे क्लिक करना है, न्यू प्रोजेक्ट सेलेक्ट करना है, यहाँ पे वीडियो बेस्ड रखना, सेव पे क्लिक करना। उसके बाद जो आपकी वीडियो है, हो सकता है कि आपकी वीडियो 2-3 पार्ट में हो सकता है कि एक ही पार्ट में हो, जैसी भी है उसको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मान लो कि ये मेरी कोई वीडियो है, इसको मैंने यहाँ पे टैप किया, देन नेक्स्ट पे क्लिक किया, ठीक है। मेरी सिंगल वीडियो है, आपकी 2-3 वीडियो होगी तो सबको सिलेक्ट कर लेना, ठीक है। जैसे मान लो पहली वीडियो ये थी, लास्ट पे आएंगे, इस ब्लैक पार्ट को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे इसको डिलीट कर देंगे, ठीक है। अब मान लो इसके बाद कोई और क्लिप आपकी रह गई होगी तो यहाँ पे प्लस पे क्लिक करोगे, फिर से ओपन हो जाएगा। और मान लो उसके बाद ये क्लिप था और उसके बाद फिर ये, तो इस तरीके से भी करके सिलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो सारी वीडियो लेयर पे आ जाएगी। जब वीडियो को प्ले करोगे तो आपकी वीडियो में कोई आवाज़ होगी, ठीक है। मैंने इसकी अभी आवाज़ बंद रखी है। कोई भी आवाज़ होगी तो सबसे पहले क्या करोगे, जितनी भी वीडियो आपने रिकॉर्ड करी है, वो कॉमेडी वाली हो या फिर डांस की है, जिस भी तरह की जो भी है, उसको इस तरीके से प्ले कर करके आप देखोगे कहाँ पे क्या सही है क्या गलत है। जो कुछ भी आपको समझ में आए, मतलब कुछ भी कट वगैरह करना होगा तो वहाँ पे पॉज करोगे, यहाँ पे स्प्लिट पे क्लिक करोगे, जहाँ से जहाँ तक का बेकार पार्ट होगा वहाँ पर रुके स्प्लिट करोगे, उस पार्ट को सिलेक्ट करोगे, देन डिलीट, ठीक है। इस तरीके से आपको मतलब पूरी वीडियो में से कट स्प्लिट करके अच्छी वीडियो निकाल लेनी है। अब मान लो कि सारी वीडियो रेडी हो गई, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप, अगर आपको मान लो बैकग्राउंड म्यूजिक लगाना है तो यहाँ पे टैप टू म्यूजिक का ऊपर ऑप्शन, इस पर क्लिक करोगे, म्यूजिक पे क्लिक करोगे और बैकग्राउंड म्यूजिक और यूट्यूब के ऑडियो लाइब्रेरी का यूज करना, VN एडिटर का, या फिर यहाँ वहाँ कहीं से भी यूज करोगे तो हो सकता है कि कॉपीराइट क्लेम आ जाए। इसलिए मैं म्यूजिक में आऊँगा। इसमें मैंने बहुत सारे म्यूजिक्स रखे हुए हैं, मैं कोई एक यूज कर लेता हूँ। बस आपको बता रहा हूँ कि ऐसे यूज करना है, ठीक है। जैसे मान लो इसमें से कोई एक है, जैसे ये है, इस पे यूज पे क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे टिक मार्क करेंगे और इसकी मेन वॉल्यूम, यहाँ पे वॉल्यूम पे क्लिक करेंगे ना तो मेन वॉल्यूम 100 नहीं रहेगा, मेन वॉल्यूम एकदम से कम रहना चाहिए, ठीक है। मतलब 5-6-7%, देन टिक मार्क। इस तरीके से बैकग्राउंड म्यूजिक आप लगाओगे। अब मान लो बैकग्राउंड म्यूजिक आपका इतना ही हुआ, पूरी वीडियो में नहीं हुई, तो यहाँ पे आना, ठीक है। यहाँ पे इस पर टैप करना और डुप्लीकेट पे क्लिक करना, एक और सेम बन जाएगा। इसको इस ड्रैग करके यहाँ पे ला रख देना, फिर यहाँ पे आना, ठीक है। बहुत बार होता है कि बैकग्राउंड म्यूजिक्स कम होते हैं। मान लो वीडियो 5 मिनट का है, बैकग्राउंड 1 ही मिनट का है, तो पूरी वीडियो में वही बैकग्राउंड म्यूजिक चाहिए तो ऐसे लगा सकते हैं। यहाँ पे डुप्लीकेट करेंगे, इसको इस तरीके से टैप करेंगे, यहाँ पे लाकर रखेंगे इस तरीके से, ठीक है। तो अब बैकग्राउंड म्यूजिक हमने लगा लिया, सब कुछ कर लिया। अब मेन है जो मीम साउंड इफेक्ट्स था उसको यूज करना। तो मीम साउंड इफेक्ट्स जो है उसको कैसे लगाना है वो दिखाता हूँ आपको, ठीक है। तो हमें जहाँ पे भी मीम साउंड लगाना है, वीडियो को इस तरीके से प्ले करके और सुनते रहेंगे। अगर मुझे यहाँ पे लगाना है तो पॉज करूँगा, उसके बाद यहाँ पे म्यूजिक वाले बटन पे क्लिक करूँगा, म्यूजिक पे क्लिक करूँगा और जो भी हमने डाउनलोड करके रखा हुआ है अपने फ़ोन में, उसके लिए माई म्यूजिक पे आएंगे। कोई भी एक फाइल यहाँ पे न्यू बना लेना, जैसे मैंने न्यू फाइल बनाया, ठीक है। न्यू फाइल पे यहाँ पे लिख दूंगा मीम, ताकि ढूंढने में प्रॉब्लम ना हो, मीम साउंड, ठीक है। देन टिक मार्क, क्रिएट एल्बम पे क्लिक किया, ये बन गया। इस पर क्लिक करेंगे, इंपोर्ट म्यूजिक पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद फाइल ऐप पे क्लिक करना। फाइल ऐप पे जैसे ही क्लिक करोगे ऐसा कुछ आएगा। ऊपर दिस वीक पे क्लिक करना, दिस वीक पे जैसे ही क्लिक करोगे ये आ गया, जो अभी मैंने डाउनलोड किया था ना, ये दोनों, ये आ गया, ये आ गया, ठीक है। तो एक बार में एक ही आएगा, तो ये यहाँ पे आ गया, एक इसमें आ गया है। एक और ऐड करना है तो फिर से इंपोर्ट म्यूजिक पे क्लिक करेंगे, फाइल ऐप पे क्लिक करेंगे, यहाँ ऊपर में दिस वीक पे क्लिक करेंगे, आए बैगन वाला हमने ऐड कर लिया, ठीक है। अब मुझे मान लो आए बैगन वाला यूज करना है तो यूज पे क्लिक करूँगा, यूज पे क्लिक किया, देन यहाँ पे टिक मार्क, ठीक है। अब क्या करेंगे, इस तरीके से इस लेयर को इस तरीके से जूम करना, ठीक है। जूम करके थोड़ा सा कट करना पड़ेगा क्योंकि आए के बाद जो बोला हुआ वो सब हमें नहीं चाहिए। मैं प्ले कर रहा हूँ, ठीक है। ये बताओ कौन सा सब्जेक्ट अच्छा लगता है? सब्जेक्ट अच्छा लगता है जहाँ बोले इसको सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से आए का वर्ड आ रहा है ना, यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, स्प्लिट करेंगे, डिलीट, ठीक है। उसके बाद ये बोलेगा
ठीक है। इसके बाद फिर इसे यहाँ पे स्प्लिट करेंगे, ठीक है। फिर प्ले, कौन सब्जेक्ट अच्छा लगता है? यहाँ पे स्प्लिट करेंगे, इसको सिलेक्ट करके डिलीट। अब देखना क्या होगा मैजिक। फिर कुछ देर के बाद बैगन। ठीक है। तो इस तरीके से आपने बहुत सारे वीडियोज में साउंड सुने होंगे, इसी को मीम साउंड कहते हैं। तो इसी तरीके से आपको डाउनलोड करके रख लेना है और उसके बाद वीडियो में जहाँ जहाँ चाहिए वहाँ वहाँ लगा लो, पॉज कर करके पूरी वीडियो में आप लगा लो, ठीक है। उसके बाद एक्सपोर्ट कर लो। अब एक खास बात है आपके लिए, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो एक लिंक मिलेगा गूगल ड्राइव पे। उस पर मैंने बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स कट वगैरह करके अच्छे से बना करके डाले हुए हैं, उनको डाउनलोड कर लेना, यूज करना। हो सकता है कि सब ना हो, बट बहुत सारे मैंने दे रखे हैं, उनको डाउनलोड करके आप वीडियोज़ में यूज कर सकते हो, ठीक है। और उसी में आपको एक वीडियो ही मिलेगा, उस वीडियो पे क्लिक करके उस वीडियो को एक बार देख लेना तो पता चलेगा कि साउंड इफेक्ट्स जो हैं, जो मीम साउंड इफेक्ट, उसको डाउनलोड कैसे करना है, कहाँ से डाउनलोड करना है, कैसे सारी चीज़ें होंगी। वो सब सीखने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में एक है गूगल ड्राइव का, उस पर क्लिक करना, तभी वो चीज़ें आप सीख पाओगे, ठीक है। तो इस तरीके से सारी चीज़ें वर्क करती हैं। तो फिर भी कोई कन्फ्यूजन, कोई सवाल आपको रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। और वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो ये सब कुछ जब हो जाएगा तो हम ऊपर एरो पे, यहाँ पे ब्लू एरो पे क्लिक करेंगे और रिजोल्यूशन वगैरह बढ़ा करके अपने वीडियो को एक्सपोर्ट पे क्लिक करके एक्सपोर्ट कर लेंगे। फिर इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे, जहाँ पे भी अपलोड करना हो आप अपलोड कर पाओगे।